गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी एंड गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग, आर यू रेडी फॉर योर क्लास? यस सर। ओके, डू यू ऑल हैव ओपनड योर टेक्स्ट बुक्स? यस सर, यस सर। आई होप यू ऑल हैव योर पेंसिल्स इन योर हैंड। डू यू हैव योर पेंसिल्स इन योर हैंड? यस सर। Very good. So, can you tell me from where we have to start today? Will you tell me from where we have to start today? Chapter number 14 and page number 131. No. 26. Yes, we were going to discuss today Pashmina. Anna, what is Pashmina? Anna, and how it is made, how it's useful for us. Today we will discuss this topic. So, who will start reading the Pashmina, the world famous? The page Pashmina. Number? Page number 126. 26, yes. Page 126. Is it clear? So I hope you all are ready with your textbooks and pencils. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. अभी भी मैं देख रहा हूँ बहुत से लोगों ने जो है कैमरा ऑन नहीं किया है. एहसास सिंह, एहसास, आंचल, अमगेत, आयुष, शिवांगी, आयुष प्रताप सिंह, प्लीज टर्न ऑन योर कैमरा. अगर मुझे आप स्क्रीन पर दिखाई नहीं दोगे तो आप एक्टिवली पार्टिसिपेट भी नहीं कर पाओगे. इफ यू वॉन्ट टू बी एक्टिव इन क्लासरूम, टर्न ऑन योर कैमरा. ओके, अदरवाइज चॉइस इज योर्स, आई कांट फोर्स यू. Yes, sir. Ready. Number of students have turned on their cameras. Yeah, Ayush Pratap. Ayush Pratap, are you listening me? Yes, sir. Raise your hand. Ayush Pratap. Okay, very good. Do you have your textbook? Yes, sir. Okay, pencil. Show me your pencil. Show me your pencil. Okay. Okay, so start reading the world famous Pashmina. And students, please listen carefully. Just read. बाकी लोगों को मैं यही कहूंगा कि वो जरा ध्यान से सुने, है ना? सर, बाकी लोगों को म्यूट कर दीजिए. यस, म्यूट यो. आप लोग खुद को भी अपने आप को म्यूट कर सकते हो. अगर आपको लगता है कि आपके आसपास डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स हैं तो आप अपने आप को म्यूट कर लो, है ना? आयुष प्रताप, एक बार अनम्यूट कर लो बेटा अपने आपको. आप Yes, sir. Okay, now start reading. The world forms. What is this? A M O U S. O X. हाँ, चलिए बोलिए. Famous. Yes, famous. Famous. हाँ. It is believed that a famous soul. No. Pashmina. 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 Sol is as warm as six sweaters. It is very thin. It is very thin. Warm. Very warm.
मतलब गरम. द गोट the goat for which the soft pashmina wool is collected bitorna are found on very high. So what is this? Altitude of altitudes. Altitude. ये 500 meter. 5000 meter बेटा. 5000 meter. हाँ, हम लोगों ने पढ़ा था ना, जो हम लोग गए थे, sorry क्या नाम था उस प्लेस का, तांगशांग है ना? What was the name of the place? तांगशा. No. चांगतांग. It was Changtang, है ना? Changtang. Name of the place was Changtang. So at what height the Changtang was situated? At the height of 5 meters. है ना? Changtang की height कितनी? 5000. 5000 meter. तो ये in winter the temperature here drops below 0.C. Not 0 point. It is 0 degree. What will you call it? 0 degree Celsius. ऊपर हमने जो छोटा सा गोल बना दिया, सर्कल बना दिया, वो क्या होता है? डिग्री को रिप्रेजेंट करता है. 0 degree Celsius. हाँ. टू माइनस 40 degree Celsius. टू माइनस 40 degree. A coat of warm hair. Hair. Grow on the goat's body. Goat's body. Bakri. Goat. Bakri ka sharir. Goat's body, which protect it for. So what is this? Extreme. Extreme. Cold. The goat shed some of their hair. Fron. In summer, this hair is so fine that 6 of this would be as thick as one hair of yours. The fine hair contact cannot. C-A-N-N-O-T. Cannot. Woven. W-O-V-E-N. W-O-V-E-N. Woven. Woven. On machine. And so war. So what is this? Weavers. Of Kashmir make this shawl by hand. This is a long and difficult. What is this? Process. Difficult process. P-R-O-C-E-S-S. Process method. Style of doing something. Process. After most 250 hours of. After almost. है ना? Almost. A-L-M-O-S-T. Almost. After almost 250 hours of weaving. Weaving. On plan. Pashmina shawl. Is made. So what is this? Imagine. I-M-A-G-I-N-E. Imagine. I-M-A-G-I-N-E. Imagine. Kalpana karna. Imagine how long it would take to make a shawl with every. So what is this? Wood. Na? W-O-U-L-D. Wood. Make. A shawl with embroidery.
embroidery. embroidery. embroidery किसे कहते हैं? कढ़ाई किया हुआ नक्का, है ना? ओके, तो ये जो वर्ड्स आपने गलत प्रोनाउंस किए हैं, इन वर्ड्स को आपने अंडरलाइन किया है अपनी बुक में? हैव यू अंडरलाइन्ड दीज वर्ड्स? यस सर. ओके, यस सर. नाउ लुक एट दीज वर्ड्स, हाउ विल यू प्रोनाउंस देम एंड व्हाट डू दे मीन? फेमस, व्हाट इज इट? फॉलो मी वंस. फेमस, हाँ, फेमस, फेमस, प्रसिद्ध. पश्मीना, पश्मीना. अल्टीट्यूड, पश्मीना. अल्टीट्यूड्स, अल्टीट्यूड. जीरो डिग्री सेल्सियस, जीरो डिग्री सेल्सियस, जीरो डिग्री सेल्सियस, जीरो डिग्री सेल्सियस, है ना? जीरो डिग्री सेल्सियस. ओके, गोट्स, गोट्स. यहाँ देखिए, गोट के बीच में हमने एक एपोस्ट्रॉफी डाला हुआ है, यहाँ पर एपोस्ट्रॉफी लगाया. वी हैव यूज्ड एन एपोस्ट्रॉफी लाइक दिस. कैन यू सी दैट एपोस्ट्रॉफी? यस सर. टी एंड एस, बिटवीन टी एंड एस देयर इज अ एपोस्ट्रॉफी, है ना? देयर इज एन एपोस्ट्रॉफी. ये हम क्यों यूज करते हैं? अगर हम केवल इस तरह से लिखते हैं गोट्स, जी ओ ए टी एस, देन इट विल बी प्लूरल ऑफ गोट. तब ये गोट का प्लूरल, एक बकरी, बहुत सारी बकरियां, गोट का प्लूरल गोट्स. बट हियर बिटवीन टी एंड एस वी हैव प्लेस्ड एन एपोस्ट्रॉफी, देन इट मींस गोट्स. इट विल बी प्रोनाउंस एज सेम गोट्स, है ना? बट इट्स मीनिंग इज डिफरेंट हियर, इट्स पजेसिव केस. ये बकरियों का, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? बकरियों, बकरियों का, बकरी का, है ना? बकरी का, हाँ, गोट्स, गोट का, ठीक है? तो इट्स पजेसिव केस, सो इट इज गोट्स. एक्सट्रीम, एक्सट्रीम, हाँ, बियॉन्ड द लिमिट, हद से ज्यादा, बहुत ज्यादा. लिमिट, फर, हद से ज्यादा, फर, फर, फर मींस फर, जो हेयर होते हैं एनिमल्स की बॉडी पर, फर कहते हैं. बॉडी ऑन एनिमल्स हेयर इज कॉल्ड फर. फर, हाँ. कैन यू नेम सम एनिमल्स विच हैव फर ऑन देयर बॉडी? गोट, यस, एंड शीप ऑल्सो, है ना? शीप, कैट, शीप, कैट्स, है ना? नाउ व्हाट इज इट? कैन नॉट, कैन नॉट, ओके, कैन नॉट, हाँ. वूव, वूवन, वीव मींस होता है बुनना, वीव मींस बुनना, और वीव का पास्ट फॉर्म वूवन, है ना? व्हाट इज प्रोसेस, प्रोसेस, तरीका, प्रोसेस, काम करने का तरीका, ऑलमोस्ट, स्टाइल, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट, लगभग, ऑलमोस्ट, हाँ. इमेजिंग, नापना, कल्पना करना, कल्पना करना, हाँ. वुल्ड, गरम, नॉट वुल्ड. यहाँ पर देखिए, एल जो है वो साइलेंट रहेगा. वुल्ड, वुल्ड में आपने वुल्ड लिखा जरूर है, लेकिन हम पढ़ेंगे क्या इसको? वुड पढ़ेंगे, वुल्ड नहीं पढ़ेंगे. वी विल प्रोनाउंस इट वुड. एक ऐसा ही वर्ड और है, टॉक, टी ए एल के, टॉक. यहाँ भी एल साइलेंट रहता है, डब्ल्यू ए एल के, यहाँ भी एल साइलेंट होगा. इसको हम वुड पढ़ेंगे, इसको टॉक पढ़ेंगे, इसको वॉक पढ़ेंगे, है ना? यस. नाउ दिस इज एम्ब्रॉयडरी, लास्ट वन, एम्ब्रॉयडरी. एम्ब्रॉयडरी आपने देखा है, शाल के ऊपर जो कई बार, या साड़ीज के ऊपर कुछ पैटर्न्स बने, कुछ डिजाइन बनी होती हैं धागे से, yes, sir. है ना? उसको हम एम्ब्रॉयडरी कहते हैं, कढ़ाई किया हुआ, ठीक है? तो विल यू रीड दीज वर्ड्स वंस अगेन? व्हाट इज इट? फॉर्म्स, नॉट बट फॉर्मस, फेमस, फॉर्मस, फेमस, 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 हाँ. पश्मीना, ओके. अल्टीट्यूड, अल्टीट्यूड्स, अल्टीट्यूड, अल्टीट्यूड, यस, हाँ. ओ पॉइंट सी, नो, ओ पॉइंट सी, व्हाट आई टोल्ड यू,
It is 0 degrees Celsius. 0 degrees Celsius. What is it? 0 degrees Celsius. Yes. Goats. Possessive. Goats. Extreme. Extremis. Extreme. And extreme. Not extreme. Extreme. It is extreme. Far. Extreme. Far. Not extreme, beta. Extreme nahi pahenge. Keval extreme pahenge. लास्ट वाला ई कभी भी प्रोनाउंस नहीं किया जाता है किसी भी वर्ड में. अगर लास्ट में ई आता है तो उसको प्रोनाउंस नहीं किया जाता है. ये याद रखना. ओके, किसी भी वर्ड में अगर लास्ट वर्ड ई है तो उसको प्रोनाउंस नहीं किया जाएगा. तो आप क्या पढ़ोगे इसको? इमेजिन. नो नो, व्हाट इज इट? ई एक्स टी एक्स एक्स. यस सर. What will you say? Extreme. Yes, extreme. Extreme. Next. Huh. Cannot. Cannot. Woven. Garam. No, not woven. Garam. Woven means buna hua. Weave means hota hai bunna. Hai na? Weave is past participle. Woven. Yes, sir. Woven, है ना? Woven. हाँ, बुना हुआ. Process. Hmm. Almost. Hmm. Almost. ये imagine. Yes. Wool. Not wool. I have underlined L. Wool. What will you call it? देखिए यहाँ पे L को underline किया है. Wood. Wood. Yes. Yes, L silent कहेगा. Wood. T-A-L-K, क्या पढ़ोगे आप? T-A-L-K. Talk. No, यहाँ भी L को अंडरलाइन किया गया है. Talk. क्या पढ़ेंगे? Talk. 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 L will remain silent here, है ना? Talk. Next word. Embroidery. Embroidery. E-M, B-R-O-I-D, Broid, E-R-Y-L, Embroidery, Embroidery, okay? Embroidery. Yes. Now, try to practice at your home how to read properly. Yes, sir. Okay. And I'm not saying it only for you, it's for whole class. Okay. Try to read these words. You get the chapter at your home properly. And if you face any problem, if you find any difficult word, you may ask it, how to pronounce it. Or you may check dictionary. Aapki dictionary mein bhi un shabdon ko sahi tarike se likh karke bataya gaya hai. Aap kaise unko theek se padh sakte ho. Okay? Yes. Now, look at this paragraph. I am going to explain you. Sir. Haan. Boliye. Sir, where is the cannot? Cannot. Yes, sir. Here is the cannot. C-A-N-N-O-T. Sir, book me. Book in textbook. Okay, I'm going to read it. Yes, sir. Look at it. Book. Where you find cannot. Okay, and where are other words. Okay. It is believed. Look at the first sentence. It is believed. What do you mean? It is believed. Believe means? Believe means? Vishwas karna. Vishwas karna. It is believed. ये विश्वास किया जाता है या ऐसा माना जाता है ना? That a pashmina shawl is as warm as 6 sweaters. एक पाशमीना शॉल स्वेटर्स पाशमीना वन पाशमीना शॉल इज एज वार्म एज 6 sweaters. हाउ मेनी स्वेटर्स? 6 sweaters. वन पाशमीना शॉल इज एज वार्म एज 6 sweaters. है ना? एक पाशमीना शॉल 6 स्वेटर्स के बराबर गर्म होता है. इट इज बिलीव. ऐसा हम लोग विश्वास करते हैं, ऐसा हम लोग मानते हैं. ओके, सो इट इज बिलीव्ड दैट वन पाशमीना शॉल इज एज वार्म एज 6 स्वेटर्स. 6 स्वेटर्स. यस. सो इट इज वेरी थिन.
इट इज वेरी थिन येट वेरी वार्म. और देखिए जब हमें हमारी बिलीव क्या है, हम विश्वास ये करते हैं कि जो कपड़े जितने मोटे होंगे उतना ज्यादा गर्म होंगे. बट हियर द सिचुएशन इज जस्ट अपोजिट. यहाँ परिस्थिति क्या है, बिल्कुल उल्टी है. पश्मीना शॉल बहुत ही पतला होता है, इट इज वेरी थिन. एंड इवन देन इट इज मच वार्मर इन कंपेरिजन ऑफ अदर वार्म क्लॉथ्स. दूसरे गर्म कपड़ों की तुलना में ये बहुत ज्यादा गर्म होता है. आपका स्वेटर जितना मोटा होता है उससे 6 गुना ये पतला भी होता है, लेकिन उससे 6 गुना ज्यादा गर्म होता है, है ना. इट इज बिलीव दैट अ पश्मीना शॉल इज एज वार्म एज 6 स्वेटर्स. एक पश्मीना शॉल आपको उतनी गर्मी देता है जितने की 6 स्वेटर पहनने के बाद आप वार्म फील करोगे, है ना. इट इज वेरी थिन, बहुत पतला होता है, येट वार्म. ये बहुत पतला होता है लेकिन फिर भी बहुत गर्म होता है. द गोट्स फ्रॉम विच द सॉफ्ट पश्मीना वूल इज कलेक्टेड, वो बकरियां, द गोट्स. यहां देखिए गोट्स के बीच में एपोस्ट्रॉफी नहीं लगी है. यहां पर गोट्स में एपोस्ट्रॉफी नहीं है. यहां कौन सी गोट्स है विदाउट एपोस्ट्रॉफी? इट्स प्लूरल फॉर्म, इट्स प्लूरल फॉर्म. And with apostrophe is possessive case. Okay. Yes. So look at here. Apostrophe. Look at the words. Seed. The goats from which, वो बकरियां जिनसे we get soft pashmina wool, जिनसे हमें soft मुलायम pashmina wool मिलता है. The goats from which we get soft pashmina wool. Is collected are found on very high altitudes. तो वो बकरियां जिनसे हम collect करते हैं soft pashmina wool, वो कहां पाई जाती हैं? Higher altitudes पर, बहुत अधिक ऊंचे स्थानों पर, है ना. Yes. Altitude here refers to the height of the place. Okay. So the goats from which we collect pashmina wool are found at higher altitudes, are found at higher places. Okay? Yes, sir. And you know very well that Changtang is situated at the height of 5,000 meters. Changtang kitni height par situated hai? 5,000 meters ki uchai par. Changtang kitni uchai par hai? 5,000 meters. और बलिया कितनी ऊंचाई पर है? बलिया डिस्ट्रिक्ट कितनी ऊंचाई पर है? Only 64 meters. Only 64 meters. तो आप अनुमान लगा सकते हो कि बलिया की तुलना में, बलिया के कंपैरिजन में चांगतांग कितने हायर अल्टीट्यूड पर स्थित है, है ना. हाउ मेनी टाइम्स यू हैव टू कैलकुलेट इट, यू हैव टू डिवाइड 5000 बाय 64, है ना. चलिए, सो वी नो दैट द गोट फ्रॉम विच वी कलेक्ट सॉफ्ट पश्मीना वूल आर फाउंड एट हायर अल्टीट्यूड्स ऑफ 5,000 meters, है ना. इन विंटर द टेम्परेचर हियर ड्रॉप्स बिलो 0 degrees Celsius, दैट इज -40 degrees Celsius. और यहां का जो टेम्परेचर होता है, तापमान, गर्मी, वो कितनी कम हो जाती है? 0 से भी 40 degrees Celsius नीचे. 40 degrees Celsius, हाँ, 0 से भी 40 degrees Celsius कम होता है उसका, वहां का टेम्परेचर. 0 degrees Celsius वो टेम्परेचर होता है जहां पर पानी जम करके बर्फ बन जाता है, ठीक है. तो अब जहां टेम्परेचर -40 degrees Celsius होगा, वहां आप ठंडी की कल्पना कर सकते हो, है ना. अगर आप बिना वार्म क्लॉथ के चले जाओ तो शायद आपका ब्लड भी
आपकी वेंस में फ्रीज हो जाए, निकल जाएगा, खून भी जम जाएगा, है ना, इतनी ज्यादा ठंडी होती है। और ये बकरियां इतनी ही ठंडी में सर्वाइव करती हैं, और तब जाकर के उनके ये जो फर होते हैं इतने सॉफ्ट बनते हैं। कैन यू अंडरस्टैंड? यस सर। तो इतनी ठंडी में जब ये बकरियां सर्वाइव करती हैं, कितने टेम्परेचर में, अप टू माइनस 40 डिग्री सेल्सियस। माइनस 40 हमने क्यों कहा, जीरो से भी 40 डिग्री सेल्सियस कम है वो टेम्परेचर। जीरो से कितना, जीरो से 40 डिग्री सेल्सियस कम है, इसीलिए हमने माइनस 40 डिग्री सेल्सियस कहा, है ना। अ कोट ऑफ वार्म हेयर गोज ऑन द गोट्स बॉडी। और इतनी सर्दी में बकरियां अपने आप को ठंड से बचाने के लिए क्या करती हैं, दे गो अपने बालों को ढक, जैसे बाल हेयर ऑन देयर बॉडी, उनकी बॉडी पर हेयर की ग्रोथ होती है जिससे वो अपने आप को सर्दियों से प्रोटेक्ट करती हैं। सर जितनी ठंडी और सर्दी बढ़ेगी उतने उन लोग की बाल बढ़ेंगे, हाँ, बढ़ेंगे। और उतने ही सॉफ्ट होंगे और उतने ही उन लोगों क्राफ्ट होंगे, उतने ही उनके बाल सॉफ्ट होंगे, मुलायम होंगे। यस। तो अ कोट ऑफ वार्म हेयर ग्रोज ऑन द गोट्स बॉडी विच प्रोटेक्ट्स इट फ्रॉम एक्सट्रीम कोल्ड। और ये जो बाल है ये इनको एक्सट्रीम कोल्ड से बचाता है। एक्सट्रीम मतलब बियॉन्ड लिमिट, हद से भी ज्यादा, जो सर्दी पड़ती है, है ना, उस सर्दी से उन्हें कौन बचाता है, उन बकरियों को, उन गोट्स को, उन शीप को, व्हाट प्रोटेक्ट्स दीज गोट्स एंड शीप फ्रॉम द एक्सट्रीम कोल्ड। हाँ, इनके एक्सट्रीम कोल्ड से इन गोट्स को, इन शीप को कौन प्रोटेक्ट करता है, एक्सट्रीम कोल्ड। हाँ, एक्सट्रीम मतलब बहुत ज्यादा, इस एक्सट्रीम कोल्ड से, बहुत ज्यादा ठंड से इन बकरियों को, इन गोट्स को या शीप को कौन प्रोटेक्ट करता है, कौन बचाता है, एक्सट्रीम कोल्ड तो है ही बेटा। इस एक्सट्रीम कोल्ड से आप से अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या करते हो, स्वेटर पहनते हो ना। यस सर। हाँ, तो बकरियां और शीप, गोट्स एंड शीप क्या करेंगी, क्या वो सर, भी स्वेटर पहनती हैं, बाल से ढकते हैं। इस एक्सट्रीम कोल्ड से वो अपने आप को कैसे प्रोटेक्ट करती हैं? सर जितने ही ठंड में उन लोग जाएंगे उतने ही उन लोग के बाल लंबे होंगे और उन लोग को उतना ही प्रोटेक्ट मिलेगा। हाँ, तो दे प्रोटेक्ट देमसेल्फ बाय गोइंग देयर फर। तो कैसे प्रोटेक्ट करती हैं वो अपने आप को, बाय गोइंग फर ऑन देयर बॉडी, अपनी बॉडी पर फर की ग्रोथ करके वो अपने आप को प्रोटेक्ट करती हैं। इज इट क्लियर? यस सर। हाउ डू दे प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम द एक्सट्रीम कोल्ड, बाय गोइंग फर ऑन देयर बॉडी, अपनी बॉडी पर फर की ग्रोथ करके वो अपने आप को प्रोटेक्ट करती हैं। एंड द गोट्स शेड सम ऑफ देयर हेयर इन समर। और समर का सीजन जब आता है, गर्मियों का जब मौसम आता है, तब क्या करेंगे ये गोट्स, तब क्या करेंगे ये लोग, नाउ हेयर इज नॉट यूजफुल फॉर देम। अब उतनी गर्मी में अगर आप स्वेटर पहनोगे तो क्या होगा, यू विल फील हॉट। दे विल शेड देयर फर। ये गोट्स क्या करेंगी, अपने फर को शेड कर देंगी, SHED, शेड, गिरा देंगी। शेड मीन्स गिरा देना भी होता है, और एक शेड मीन्स छप्पर भी होता है, है ना, छप्पर। हाँ, जो झोपड़ी की छत होती है उसको भी शेड कहते हैं, जिसमें एनिमल्स कहते हैं, है ना, और शेड मीन्स गिराना भी होता है। तो गोट्स अपनी हेयर को, तो उन लोग जितनी गर्मी में आएंगे फिर उतने ही उन लोग का बाल ढकेगा, गिर जाएगा, मतलब उनकी बॉडी से गिर जाएगा, हेयर फॉल स्टार्ट हो जाएगा। दे विल स्टार्ट लूजिंग देयर हेयर इन द समर सीजन। गर्मियों के मौसम में उनके बाल गिरने शुरू हो जाएंगे, यस, है ना। और सर्दियों में क्या होगा, उनके बालों की ग्रोथ
शुरू हो जाएगी। सर्दियों में उनके बाल बड़े होंगे और गर्मियों में उनके बाल गिर जाएंगे, झड़ जाएंगे, ठीक है। और इस तरह से वो अपने आप को गर्मियों में गर्मी से बचा लेती हैं और सर्दियों में पहाड़ी गोट है। हाँ पहाड़ी गोट। हाँ तो ये जो गोट की और शीप बुल का भी होता है ना, वैसे ही बुल का भी होता है पहाड़ी बुल। हाँ उसको हम याक कहते हैं, याक। यस तो याक भी वहां यूज होते हैं। चांगतांग चांगपाज लोग क्या करते हैं, याक का भी यूज करते हैं ना अपने सामान को कैरी करने के लिए, हम देखेंगे अभी, है ना। तो इन समर सीजन दे शेड देयर फर, दिस हेयर इज सो फाइन दैट सिक्स ऑफ दीज वुड बी एज थिक एज वन हेयर ऑफ योर। और ये हेयर जो इनकी बॉडी पर ग्रोथ, जिनकी ग्रोथ होती है, ये हेयर बहुत फाइन होते हैं, बहुत पतले होते हैं। कैन यू गेस सर उतने मजबूत होते हैं ये हेयर कितने पतले होते हैं इन गोट्स के, इन शीप के। आपका एक बाल कितना मोटा है, कैन यू मेजर इट, कैन यू मेजर वन थिकनेस ऑफ योर हेयर, नहीं मेजर कर सकते। आपके बाल की जितनी मोटाई है उतनी मोटाई उस बकरी के छह बालों को मिला दोगे तब होगी, है ना। तो आपके बाल से भी छह टाइम छह गुना पतला होता है इस गोट और शिप का हेयर, जिससे पश्मीना शॉल बनता है, है ना। तो जब इतने फाइन हेयर को वीव किया जाएगा, बुना जाएगा और इतनी सघन बुनाई होगी, तो आप गेस कर सकते हो कि उसमें से एयर पास नहीं हो सकती है, है ना। Yes, हाँ, so this hair is so fine that six of these would be as thick as one hair of yours. तो इन छह बालों को मिलाओगे तब आपके एक बाल की मोटाई के बराबर उनकी थिकनेस होगी, ठीक है। The fine hair cannot be woven on machines. अब ये जो पतले बाल होते हैं, ये जो fine hair हैं, goats के, sheep के, ये इतने पतले होते हैं कि इनको मशीनों पर बुना नहीं जा सकता है। यू कैन नॉट वीव दीज फाइन हेयर्स ऑन मशीन्स। आज तो हम कपड़ा बुनने के लिए बहुत सारी मशीनों का इस्तेमाल करते हैं। नाउडेज वी आर यूजिंग नंबर ऑफ मशीन्स टू वीव क्लॉथ्स, है ना। बट दीज हेयर्स आर सो फाइन दैट वी कांट यूज मशीन्स। ये बाल इतने पतले होते हैं कि हम इनको मशीन पर यूज नहीं कर सकते, इनको मशीन से हम सकते, है ना। एंड सो वीवर्स ऑफ कश्मीर मेक दीज शॉल्स बाय हैंड। और इसीलिए जो कश्मीर के वीवर्स हैं, बुनकर हैं, वो इन शॉलों को कैसे बनाते हैं, अपने हाथ से बुनते हैं वो। वीव दीज शॉल्स बाय देयर हैंड्स। हाउ डू दे वीव, by using their hands, not by machines, not by machines. इनका use वो से नहीं करते हैं, है ना। This is a long and difficult process. और ये एक लंबा और difficult process है। Process means style of doing work, एक method, काम करने का तरीका। और ये जो हाथ से shawl बुनने का process है, तरीका है काम करने का, ये बहुत ही difficult है, मुश्किल है। Sir. हाँ और सर, लंबा भी है, टाइम टेकिंग है। सब लोग जितने ही ठंडी में जाएंगे उन लोग का बाल और पतला होगा और बढ़ेगा और गर्मी देगा। हाँ और गर्मियों में क्या होगा, उनके बाल मजबूत होगा। और उन्हीं बालों को हम यूज करते हैं पश्मीना शॉल बनाने के लिए, शॉल बनाने, ठीक है। जो गोट्स अपने आप को जिन बालों की सहायता से 40-40 डिग्री सेल्सियस पर सर्वाइव कर पाती हैं, उन्हीं बालों का यूज करके हम पश्मीना शॉल बनाते हैं, है ना। सो द फाइन हेयर कैन नॉट बी वोवेन ऑन मशीन। और ये जो पतले बाल होते हैं इनको हम मशीन पे नहीं बुन सकते, इनको बुनने के लिए हमें हाथों से ही काम करना पड़ता है। एंड इट इज अ लॉन्ग एंड डिफिकल्ट प्रोसेस। और ये बड़ा ही मुश्किल
और लेंथी तकल क्या होता है ना? वीवर्स ऑफ कश्मीर मेक दीज शॉल्स बाय हैंड, और कश्मीर के वीवर्स इस शॉल को, पश्मीना शॉल को हाथ से ही बनाते हैं। दिस इज अ लॉन्ग एंड डिफिकल्ट प्रोसेस आफ्टर ऑलमोस्ट 250 आवर्स ऑफ वीविंग वन प्लेन पश्मीना शॉल इज मेड। तो एक प्लेन पश्मीना शॉल बनाने के लिए आपको कितने घंटे काम करने होते हैं? 250 आवर्स। You have to work continuously for 250 hours. Can you guess how long this period is? 250 hours. Yes, sir. 250 hours divided by 24. 250. इसको यार 24 से डिवाइड कीजिए. 24 बन जा? 24 है ना? 24. 5 में से 4 गया 1. ऊपर से आ गया 0. Now it is not divisible. So what will you do? जीरो ऊपर जाएगा। हाँ तो एक जीरो यहाँ डाल दीजिए, यहाँ जीरो लगा दीजिए आप, तब क्या होगा? 24 जा है ना, ऊपर जाएगा। 16 का 6, 1, 4 टू जा 8, 1, 9, तो 4, इवन मोर देन 104 डेज, मोर देन 104 डेज यू हैव टू वर्क कंटिन्यूअसली। 104 दिन आप लगातार काम करोगे तब जाकर के आप एक पश्मीना शॉल बना पाओगे। 10 days, not 104 days. It is 10 only, na? 24 is 24, 5 is 96. So more than 10 days, continuously you have to walk. More than 10 days, you have to walk continuously. 10 din se jyada aapko kaam karna. 10 din, 4 ghante. Aap lagataar baith ke shawl bunoge, tab aap ek pashmina shawl bana paoge. Hai na? So it's a lengthy and difficult process to weave pashmina shawl. Hai na? It takes 250 hours of hard work to weave only one pashmina plain shawl without any embroidery. Bina kisi kahai ke abhi buna gaya hai usko. Bina kisi embroidery ke buna gaya hai. Okay? बिना किसी एम्ब्रॉयडरी के प्लेन पश्मीना शॉल बुनने में आपको 250 आवर्स का टाइम लगता है, यानी 10 डेज एंड 4 आवर्स। ओके, सो दिस वाज द स्टोरी ऑफ द पश्मीना शॉल इन विच यू हैव सीन व्हाट इज अ पश्मीना शॉल, हाउ इट इज मेड एंड हाउ यू हैव टू वर्क फ्रॉम वेयर यू गेट द रॉ मटेरियल to weave pashmina shawl. Okay? Yes, sir. So this was the story of pashmina shawl, students. Now, if you have any doubts related to this topic, you may ask your question. I am going to unmute you all. Yes, students. Do you have any doubt related to the pashmina shawl? No, sir. Anybody? Yes, sir. Haan, boliye. बोलो बेटा, समर्स में गॉड का हेयर्स गिरने लगता है। हाँ, ड्यूरिंग द समर सीजन हेयर फॉल स्टार्ट्स। अगर आप